तो भाई इस वीडियो में कुछ नहीं है, आप लोग वीडियो छोड़ के जा सकते हो। भाई इस वीडियो में कुछ नहीं है यार, आप लोग वीडियो छोड़ के जा सकते हो भाई। तो भाई ये वीडियो में अगर आप लोग अभी तक रुके हुए हो तो मैं आप लोगों को सबसे पहले थैंक यू बोलूंगा। और भाई ये वीडियो में कुछ नहीं है, सच में ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि भाई मैं देखना चाह रहा हूँ भाई कौन लोग मुझे दिल से सपोर्ट करते हैं। अगर आप लोग अभी तक वीडियो में रुके हो तो भाई एक कमेंट कर देना, जिससे मुझे पता चल जाए भाई कि कौन कौन लोग मुझे सच में सपोर्ट करते हैं, भाई दिल से सपोर्ट करते हैं, ये मुझे पता चल जाए भाई। इस वीडियो में व्यूज नहीं आएगा, लाइक नहीं आएगा, शेयर नहीं आएगा, भाई कोई बात नहीं यार।